हाय यूट्यूब फ्रेंड्स, मैं पीसीबी एंड एसएससी इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से फिर एक रिपेयरिंग क्लासिक हारमोड 150 आरएमएस एम्पलीफायर रिपेयरिंग पर्पस लेकर आ चुका हूँ। बात करने से पहले सभी को सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते, नमस्कार, जय सिया राम, जय बजरंगबली, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय श्री जगन्नाथ। तो फ्रेंड्स, ये जो एम्पलीफायर आप देख रहे हो काफ़ी पुराना एम्पलीफायर है ये। तो फिलहाल त्यौहार तो आ चुका ही है। जो फेमस माँ दुर्गा पूजा होती है वेस्ट बंगाल में, तो इसी दौरान इस एम्पलीफायर के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो गया था। प्रॉब्लम क्या हुई? पहले तो पावर ट्रांजिस्टर कट गया, उसके बाद कुछ रेजिस्टेंस जला हुआ था, और जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, दिखाऊंगा अभी भी पड़ा हुआ है। तो इसके जो 150 वाट एम्पलीफायर होती है, तो इसके बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे, बात करेंगे। फ़िलहाल ये 24 वोल्ट का एम्पलीफायर है, अभी रनिंग मोड में ही है, मैं रनिंग करके रखा हूँ। आप पावर लाइट देख सकते हो जल रही है, इधर भी जल रहा है। तो इसके अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या हुआ था? पहले तो इसके अंदर आप देख सकते हो 1 2 3 4 5 छः ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। 150 वाट का एम्पलीफायर है। इसके अंदर 3 ट्रांसफार्मर, ये पावर ट्रांसफार्मर, ये एसओटीसी ट्रांसफार्मर, ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर। तो इसके अंदर हम दिखा देते हैं। तो इसके अंदर जो ये तीनों जो रेजिस्टेंस होती है, ये ट्रांजिस्टर को सप्लाई देने के लिए, और इधर भी आपको 3 आपको दिखेगी, ब्लैक हो गया है लोड की वजह से। तो ये मैं बाद में चेंज करूँगा, क्योंकि फ़िलहाल मेरे पास वायर रेजिस्टेंस नहीं है अच्छा वाला, तो अभी बना के भी नहीं देगी। और ये पावर कैपेसिटर आप देख सकते हो, इसका कैन हीट की वजह से ज़्यादा लोड आने से ख़राब हो चुका है, तो इसको बदलना चाहिए। अभी ये चल जाएगा, लेकिन बाद में इसको चेंज करना चाहिए। उसके बाद इसके अंदर मेटल डायोड भी ख़राब था, हमने चेंज कर दिया, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या हुआ, आप देख सकते हो, ये जो पावर यूनिट है ड्राइवर सेक्शन का, ये ड्राइवर आउटपुट ड्राइवर ट्रांसफार्मर को सप्लाई देने के लिए ये बोर्ड रेगुलेशन की जाती है, ये 30% ट्रांजिस्टर देके, ठीक है। तो ये जो 50 ओम्स इधर है, आप देख सकते हो, हमने 2 रेजिस्टेंस लगाई है। तो रेजिस्टेंस कैसा जल गया था वो मैं दिखाता हूँ, ये देख लीजिए, ऐसी हालत हो गई थी, पहचानना मुश्किल था। खाली इसके अंदर मिडिल में जो आप देख रहे हो, ये पूरा जल गया था पूरा। तो इसको समझने के लिए ये कितना ओम्स का रेजिस्टेंस है आप देख सकते हो। थोड़ा हमने वायर निकाला, क्योंकि पूरा तो जलता नहीं है, जहाँ पर जितना ज़्यादा लोड आ जाता है उस जगह का वायर जल जाती है, बाकी वायर सही रहता है। तो मैंने आहिस्ता आहिस्ता इस मिट्टी को हटाया। हटाने के बाद इसका इधर और इधर जो वायर बचा हुआ है, जहाँ बाकी जो वायर जल जाता है उसको निकाल फेंकना पड़ता है, नहीं तो काम नहीं करेगी। तो अंदाजे से इसको नापना पड़ता है। नापने के बाद आपको कम ही दिखाएगा कि कितना उसका रेजिस्टेंस है या के का रेजिस्टेंस है। ये जो वायर मैं क्लोजली दिखा देता हूँ, देख लीजिए, मैंने जोड़ के रखा है, अभी भी शायद आपको देखने को मिल रही है कैमरे में। तो इस तरह मैंने नापा। नापने के बाद मुझे इसको दिखाई दे रहा है कि 42 ओम्स या 43 ओम्स। तो 43 ओम्स तो कभी होती नहीं है, तो 50 ओम्स का ही रेजिस्टेंस होता है, या 47 ओम्स का रेजिस्टेंस होती है बीच में, 43 नहीं होती है। तो रेजिस्टेंस बीच में चला गया है, निकाल लेता हूँ इसको। तो इसको
नापने के बाद मुझे 50 ओम्स का जो रेजिस्टेंस है वो बाहर में भी नहीं मिल दिया है, क्योंकि कंपनी जो सामान बनाता है वो ऑर्डर दे के ही अपने तरीके से सर्किट को बनाने के लिए ये वायर रूल रेजिस्टेंस बनाती है, जो बाज़ार में मिलती नहीं है। तो मैंने क्या किया, 200 ओम्स का रेजिस्टेंस लिया। ठीक है, 100 ओम्स का रेजिस्टेंस हमने ली है, देख सकते हो आप, इधर यहाँ लिखा हुआ है। दो रेजिस्टेंस को हमने पैरेलल में किया। पैरेलल करने के बाद ये 50 ओम्स रेजिस्टेंस बन जाती है, और इसको सीरीज करूँगा तो 200 ओम्स रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो मुझे चाहिए 50 ओम्स का। तो 50 ओम्स करने के लिए मुझे दो रेजिस्टेंस लेना पड़ा 100 ओम्स का। ठीक है, क्योंकि ये जो वोल्टेज जाए बाईपास करेगी ये ट्रांसफार्मर को देती है। ठीक है, और मिडिल में भी एक रेजिस्टेंस था जो इधर जल गया है। ये 1 वाट का है, हमने 2 वाट का लगाई है। ठीक है, तो इसका कॉन्टिन्यूटी अभी भी है, तो मैं इसको नाप के उसी हिसाब से इसको लगा दिया है। ठीक है, अब देख सकते हो बोर्ड पूरा ब्लैक हो गया है। तो ये दोनों चीज़ यहाँ इधर जल गया था। तो इसी दौरान क्या हुआ, ये एम्पलीफायर का सारे ट्रांजिस्टर भी कट चुका था, उसके बाद डायोड भी कट गया था। आप देख सकते हो, मैं दिखा देता हूँ, डायोड नया लगा चुका हूँ। तो ऐसे ऐसे कुछ प्रॉब्लम था। अभी भी इसका काम बाकी है, इधर ये 3 रेजिस्टेंस चेंज करना है, कैपेसिटर भी चेंज करना है। तो कस्टमर ने बोला थोड़ा बजट के अंदर रहना चाहिए, अभी चलता है तो चलाने दीजिए, बाद में हम इसको चेंज कर लेंगे। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। फ़िलहाल मैंने सारे के सारे नए ट्रांजिस्टर डाल दिया, एम्पलीफायर तो ऑन हो गया। तो काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी क्लैरिटी भी है। और क्लासिक कंपनी ऐसी तो बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत पुराने ज़माने का एम्पलीफायर है। अभी है मुझे पता नहीं है, बहुत कम ही दिखने को मिलते हैं, मिलता ही नहीं है, बहुत कम। पुराना ओल्ड जो डीलर है उनके ही पास होगा, नया डीलर के पास नहीं होगा। ठीक है, तो फिलहाल मैं ज़्यादा बात ना करूँगा। जो कोई प्रॉब्लम था उसके बारे में आपके साथ बातचीत किया। अब मैं साउंड टेस्टिंग के ऊपर जाता हूँ, स्विच देता हूँ।
तो आप लोगों को मैं पूरा एक गाना सुना के दिखाया। इसके अंदर काफ़ी हाई बेस, काफ़ी हाई ट्रिबल, काफ़ी हाई मास्टर, ऑक्सिलरी 2, ऑक्सिलरी 1 दोनों तरफ ये काम करता है। ऑक्स 1 ऑक्स 2 दोनों तरफ ही काम करती है। यहाँ पर 2 स्विच लगा हुआ है और यही चैनल से 2 माइक का भी काम होता है। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया जो क्लासिक ओल्ड मॉडल जो 150 वाट का एम्पलीफायर कैसा होता है, कैसा दिखती है, इसका साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी क्या है। आज भी ये लगभग 15 साल पुराना एम्पलीफायर है, ऐसा ही इसका साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी बरकरार है और ये लॉन्ग टाइम चलता भी है। इसमें हॉर्न बजाने के लिए अच्छा एम्पलीफायर है और इस एम्पलीफायर में मिनिमम 10 से 15 पीस हॉर्न चला ही सकता है। 10 तो चला ही लेता है, ज़रूरी पड़ता है तो और भी ज़्यादा चला सकता है। ओके, तो फिलहाल मैं इस वीडियो को यहाँ ही समाप्त करता हूँ। जाने से पहले सभी को सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते, नमस्कार। जय सिया राम, जय बजरंगबली, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय श्री जगन्नाथ और देश हित में जय हिंद, वंदे मातरम।